को बच्चों हमारे प्यारे प्यारे कार्टून्स। तो बच्चों यहाँ पे देखो हलक मामा बैठा है अभी ट्रैक्टर के ऊपर। और बच्चों यहाँ पे देखो हलक जाएगा अभी सैर करने। ओहो बच्चों यहाँ से जेसीबी आ गई। ओ बच्चों ओह अब रास्ता भी नहीं है यहाँ पे जाने का। मुझे लग रहा है अब हमारा कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। अरे हलक कुछ तो करो। ओ जेसीबी पीछे चली गई। लगता है जेसीबी वाले ने साइड दे दी। नहीं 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 ये तो आगे आ रहा है, हमें ही पीछे जाना पड़ेगा। नहीं हलक हूँ मैं, हलक मैं पीछे नहीं जाऊंगा। अरे साले तुझे तो मैं ओ मैंने जेसीबी को गिरा दिया। हा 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 हा। ओ मैं तो खुद ही गिर गया। ओ ये तो मुझ पे ही भारी पड़ गया। कोई बात नहीं, इस बकरी ने मेरा दिमाग खराब कर रखा है। इस बकरी को मैं यहाँ से उठाऊंगा। चल बकरी चल चल। इस बकरी को मैंने यहाँ से फेंक दिया। अब चलता हूँ मैं। अब मैं जाऊंगा बहुत दूर। इस जेसीबी ने मेरा दिमाग खराब कर दिया। ओ आगे तो मिनी ट्रैक्टर है। अब मैं क्या करूँ, जो होगा देखा जाएगा। ओ ये क्या हो गया, मेरी तो अड्डी पसली एक हो गई। अरे भालू भी मुझे देख रहा है। हा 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 भालू भी मुझे देख रहा है। और यहाँ पे देखो ये मेरा भाई भी मुझे देख रहा है। अरे रुको भैया, रुको रुको मैं आ रहा हूँ। रुको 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 जेसीबी लेकर आ रहा हूँ मैं। अरे तुम वहीं पे रुक जाओ। ओ हलक तो खुद ही बैठ गया। अरे मैं भी यहाँ पे बैठ जाता हूँ। इस भाई ने तो मेरा खून ही पी रखा। बकरी की हालत मुझे ऐसा लग रहा है बहुत खराब हो गई है बच्चों। बकरी भी उठ चुकी है, ये जाएगी पानी पीने। मैं अब जाएगी पानी पीने। इसको बहुत प्यास लग रही है। पर यहाँ पे तो मिनी ट्रैक्टर भी है और बड़ा ट्रैक्टर भी है। अब मुझे इस ट्रैक्टर को पीछे लेना पड़ेगा। अब मेरी बकरी जा सकती है पानी पीने। हलक मामा तुम मुझे मारना मत। मैं पानी पीने ओ इस बकरी को तो आज ज्यादा ही चक्कर आ रहे हैं। अब मुझे ट्रैक्टर की जरूरत पड़ेगी, मिनी ट्रैक्टर की बकरी को निकालने में। तो अब हम इस बकरी को निकालेंगे। पहले हम इस बड़े ट्रैक्टर को, भालू राजा अपना ट्रैक्टर पीछे ले जाओ। नहीं मैं ट्रैक्टर पीछे नहीं ले जाऊंगा। अरे ले जा दादा ट्रैक्टर पीछे ले जा। नहीं मैं तुम्हें मार के रहूंगा। ओ आज तो बहुत बड़ा युद्ध छिड़ गया। यहाँ से गारा बैन भी आ रही थी और आगे बीच में ट्रैक्टर फंस गया। भालू तुम्हें पीछे जाना ही पड़ेगा। मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। जा रहा हूँ। नहीं मैं किसी से डरता नहीं हूँ। अरे मुझे आगे आने दो, मुझे आगे आने दो। तुम जिद मत करो। चलो। अरे बकरी डूब रही है, बकरी डूब रही है। बकरी को हमें बचाना है। ये देखो। अरे अब ये क्या हो गया, वहां से ऊंट भी नीचे गिर गया। अब मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। बकरी को ये लो, हमने बकरी को निकाल लिया और हमारा तालाब का पानी भी सारा गंदा हो गया। ये देखो हाथी भी है यहाँ पर शेर भी है और जेबरा भी है। जेबरा नीचे गिर गया था। अब चलते हैं जेबरे को लेकर। मैं भी पानी पीऊंगा, मुझे भी प्यास लग रही है। पर यहाँ पे तो बहुत सारे जानवर है, मुझे जल्दी जल्दी पानी पीना पड़ेगा। ओ हलक मामा, हलक हलक कितना खतरनाक है ये हलक। मुझे तो इससे डर लग रहा है। यहाँ पे देखो हाथी भी है, हाथी भी है। हाथी की गपशप थोड़ी शेर से हो रही थी, पर शेर हाथी से डरता है क्योंकि हाथी के दांत इतने बड़े बड़े हैं, ये कुछ भी कर सकती है अपनी सूंड से। ओ हाथी ने जाना था, पर यहाँ पे तो जेसीबी है। अरे हाथी अब देखना। ओ हाथी खुद ही गिर गया। अब जेसीबी वाले तो यहाँ पे मुझे कोई भी नहीं दिख रहा। ओ ये क्या कर दिया जेसीबी तूने, ये हाथी तूने जेसीबी को ही गिरा दिया। हे भगवान हमारा लाखों का नुकसान करा दिया। अब हमें हलक की मदद लेनी पड़ेगी। अरे हलक मामा जल्दी आओ जल्दी आओ। यहाँ पे देखो हाथी नीचे गिर गया है। हाथी ने ट्रैक्टर को नीचे गिरा दिया है। हाथी अपनी सूंड से ही बहुत कुछ कर सकता है।
ओ हाथी को हमें वापस ले जाना पड़ेगा, नहीं तो ये हाथी बहुत नुकसान करेगा। अरे जल्दी जल्दी, हाँ जेसीबी, हलक ने जेसीबी को खड़ा कर दिया, उसको सही सलामत। अब हम जेसीबी को लेकर चलेंगे बहुत दूर, और हलक भी हमारे साथ जाने वाला था पर ये नीचे गिर गया है। ओ हमारी जेसीबी देखो कितनी सुंदर है, पर आगे